अरे माँ तुम कभी स्कूल नहीं गई क्या? नई क्लास में पुरानी बुक्स लेके थोड़ी जाते हैं। स्कूल में 7th स्टैंडर्ड की नई बुक्स मिलेंगी। तुम 7th स्टैंडर्ड में नहीं जा रहे हो। क्यों? मेरे सारे दोस्त जा रहे हैं। तुम फेल हो गए हो। मैं फिर फेल हो गया? हाँ। मैं स्कूल ही नहीं जाऊंगा, कभी नहीं जाऊंगा। वो टीचर बहुत खराब है माँ। मैं इतना पढ़ता हूँ, सब कुछ याद करके जाता हूँ, फिर भी वो मुझे फेल कर देता है। बाकी सबको पास कर दिया। मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, फिर किसको फेल करेगा? नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। इस बार और दिल लगा के पढ़ना रोहित, पास हो जाएगा। नहीं, मेरी क्लास में सब नए लड़के आएंगे माँ। वो फिर मुझे छेड़ेंगे, मेरा मजाक उड़ाएंगे। कोई लंबू बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा।